खैबर पख्तूनख्वा में आज से गरज चमक के साथ बारिश, पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा में आज से गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। पीडीएमए के मुताबिक 23 जनवरी तक सूबे में वक्फे वक्फे से बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। इसके अलावा पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग और बर्फबारी, तोदे गिरने का भी खतरा है, जबकि मैदानी इलाकों में धुंध छाए रहने का इम्कान है। इसके अलावा पंजाब के बेशतर अजला में बारिश और सर्दी के शिद्दत में इजाफे का अलर्ट भी जारी किया गया है।